नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। चलिए एक नई टॉपिक पे बात करते हैं। आप देख सकते हैं ये नेवामाक्स 250 mg का एक कैप्सूल आता है जिसमें एमोक्सिसिलिन ट्राइहाइड्रेट सॉल्ट मिलाया जाता है और ये एक एंटीबायोटिक कैप्सूल है। इसके बहुत अनेकों काम हैं। कोई भी डॉक्टर अपने अपने अकॉर्डिंग यूज़ करते हैं। इसका मुख्यतः यूज है अगर किसी को हल्का फुल्का खांसी है उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम इन्फेक्शन है उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। बुखार वगैरह है उसमें भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। कहीं पर इन्फेक्शन हो गया है, स्किन इन्फेक्शन, उसमें भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और भी बहुत से प्रकार से इसका यूज़ होता है, तो आप डॉक्टर के अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।